اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ برادران تریکوت، بندائے ناچیز، خادم آستانہ عالیہ چورہ شریف، درجہ بدرجہ تمام بزرگوں، عزیزہ عزیزوں، جہاں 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 تک میری آواز جاتی ہے، آج سب کی خدمت میں سلام عرض کرتا ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دوستان محترم، لاج رکھتا ہے گناہگاروں کی وہ لجپال، لاج رکھتا ہے گناہگاروں کی وہ لجپال، دیر ہو بھی جائے دیتا ہے مصیب و ٹال۔ آتے ہیں غیب سے یہ مضمین خیال میں، آپ پنجرے خانہ نوائس روئی سے، اے رب میرے دماغی پاندا میں تمہیں دے چھوڑنا، اے آئی دیاں گلاں نہیں پئی ہیں نہیں ادھر میری گل سنی کی نہیں، آ اے ازل دیاں نزل دیاں، ماشاء اللہ، آ ماشاء اللہ کہ دماغ اندر گل پائی مہم، آ جڑی صاحب واضح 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 واضح، آ آ کی محمد سے وفا، آ تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوہے قلم تیرے ہیں، آ اے میرے مولا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں پاکستان کی حفاظت فرما، آمین آمین سما آمین۔ پیر پنجر سرکار، ماشاء اللہ، ہوں جڑی سارے کو جڑی وڈی گل ہے، وڈی وڈی وڈی، ماشاء اللہ، آ جڑی گل میرے دماغ آئی یا جڑی گل میں سمجھنا، آتے ہیں غیب سے یہ مضمین خیال میں، کیڑے اے جڑے اے وزیر داخلہ صاحب سن، ماشاء اللہ، آ وفاقی، آ وزیر داخلہ کے بیان سے نواز شریف ایک مرتبہ پھر ڈر گیا، آ کہ میں پاکستان آؤں گا اور گرفتار ہو جاؤں گا۔ نواز شریف آ کے پاکستان آنے کا ایسا جال آ پھینکا آ گیا ہے کہ وہ پھر پاکستان سے آ اس کا جانا مشکل ہو جائے۔ اے تے گل وزیر داخلہ صاحب سن، بڑی نکی کیتی، نکی نکی بہت چھوٹی گل کیتی، ماشاءاللہ، اے ہن اس نو نواز شریف صاحب نو اس گل دا پتہ نہیں، نا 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 نا، ہاں جڑی گل میں آخنا پیا، ماشاءاللہ، اے جڑی سر زمین ہے نا، آ سر زمین، آ پاک سر زمین شاد باد، اے جڑی ہی ایسی جگہ تو اسلام دا عروج اٹھسی، عروج عروج، ایسی جگہ تو، ایسی کوئی دو راہ نہیں نا، اے آج تو لے کے مرنے ویلے تک اس گل تے میں قائم ہاں اور قائم رہ سا، عروج اسی پاک دھرتی تو اٹھسی، اے جڑی دھرتی گی، ماشاء اللہ، اے نال اس آج دھرتی دی جڑی سلیٹ بڑھائی دیئے، ماشاء اللہ ماشاء اللہ، آؤ نال سلیٹ بھی آ تہن پی سا، ماشاء اللہ، اور جڑے میاں صاحب ہیں، میاں صاحب، آ یہ بھی وڈی گل ہے، وڈی وڈی وڈی، آ ادھر میری گل سنو، آ صورت ایسی بناؤ کہ سارا جہاں آ تمہارے ساتھ ہے۔ پیر پنجر سرکار، نواز شریف آ اقتدار میں آنے کے لیے سنت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم آ چہرے پر آ سجا لیون اور داڑھی مونچھوں کے بغیر لوگوں کے لیے اقتدار میں آنا آ ادھر ناممکن ہے، ناممکن ہے، آ قریب تر ہو گیا ہے، آ جڑی گل آخنا یہ بھی تمہوں نال بھیجنا، ماشاء اللہ ماشاء اللہ، اور اس کو ایک وڈی گل ہے، وڈی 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 وڈی، یہ بھی ذرا غور نہ سنو، آ مسلمان شیطان سے نہیں ڈرتا، نہ آ مسلمان شیطان کو نہیں ڈرنا، مسلمان کو شیطان ڈرنا، اے ادھر میری گل سنی کی نہیں، یہ تو بڑے عرصے دی آ عرصہ دراز کی گریہ زاری کر رہا ہوں، اب میرے خوابوں کو شرمندہ ہے، اے تعمیر کر دیں، آ در تبا پر نظر رکھتے ہیں، پوری دنیا کی خبر رکھتے ہیں، ماشاءاللہ، اے داڑھی لی، آ تصویر بھی ہے نال، پورا جڑا مضمون ہے وہ بھی ماشاءاللہ، اے نال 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 نال، ہاں جڑی گل میں آخنا، اور ایک گل تو انو اور بھی دس دوں، ماشاء اللہ ماشاء اللہ، ہاں نواز شریف صاحب سن، ہاں محترمہ بے نظیر صاحبہ سن، ہاں محترمہ بے نظیر صاحبہ،
खाली गड्डी लेके आइयन, गड्डी गड्डी गड्डी, एक कार्टून ही कार्टून ही, आ गड्डी लेके आइयन सिर्फ। आ जरा नवाज शरीफ है ए, वो गड्डी लेके आई पंजारो, ए भाई पंजारा भी लेके आ, नाल उन्हें कार्ड भी लेके आया, और नाल इधर मेरी गल सुनी कि नहीं हो, मकान वास्ते दरबार वास्ते, और इधर मेरी गल सुनी कि नहीं हो, कार वास्ते, ए मियां साहब नाल आ रजिस्ट्री भी लेके आए माशाल्लाह, आ नाल लेके आए, आ फकीर देता है फकीर लेता नहीं, आ पीर पिंजर नवाज शरीफ की आस्थाना आलिए के लिए पंजारो और पुलाद की रजिस्ट्री बेनजीर से पंजारो माशाल्लाह। ए भी जेड़ी गल तुहाडे नाल ए कर छोड़ी, ए भी वड्डी गल है, वड्डी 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 वड्डी, हुण जेड़ी असल जेड़ी कहानी हैगी असल असल, ए भी जरा गौर नाल गौर नाल गौर नाल जरा सुनियो माशाल्लाह। आ तरके सुनत की सजा, तरके सुनत की आ सजा, नवाज शरीफ इक्तदार से आ इक्तदार से आ माजूल की मुख्तलिफ आ चाहता और खबरें हैं की जा रही हैं, आज तजिया नगार आ वाकफ हो आ हाल से, और सियासतदान हर कोई इस वाक़े को अपनी नज़रों में आ देख रहा है। आ मेरी नज़रें सिर्फ नवाज शरीफ के आ तरके सुनत पर आ की सजा है। आ मेरा ये मौकफ आ माखज़ा एक मजहबी आ तकशीर नहीं, ए बड़ा इधर मेरी गल सुनी की नहीं हो, बल्कि मेरा ये दावा है कि पंस मंजर में एक पूरी कहानी है और प्रेस की गवाही मौजूद है। मैंने अपनी बात की वजाहत करने के लिए आ कबूल अज आ एक बात की वजाहत आ जरूर समझता हूँ कि आखिर नवाज शरीफ को आ तरके सुनत की यानी कि दाढ़ी मंडवाने की ऐसा सजा क्यों मिली। पाकिस्तान में ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया के करोड़ों मुसलमान हर सुबह का आगाज शेव बनाने से करते हैं, लेकिन किसी को भी ये खिलाफे आशरा काम की सजा नहीं मिलती। इसकी वजह तो ये है रबुल इज्जत बेहतर जानता है बेहतर बेहतर, लेकिन एक बात साबित शुदा है कि आम आदमी की खता माफ कर दी जाती हैं। मियां नवाज शरीफ ने पाकिस्तान में सियासत में जो मकाम हासिल किया उसकी बुनियादी वजह तो मसूफ ने अपने इस ज़मीर फरोश अलमा की मदद से एक मजहबी लीडर के तौर पर पेश किया है। मियां नवाज शरीफ ने जब भी इक्तदार संभाला तो राकब के दिल में ख्याल पैदा हुआ कि अगर आप इक्तदार एक ऐसा शख्स के पास आया है जो ज़रूर इस्लामी निज़ाम नाफज करेगा, लेकिन दूसरे लम्बे ये भी ख्याल आया है जो शख्स अपने छोटे से जिस्म पर शरीयत मुहम्मदी नाफज नहीं कर सकता वो मुल्क में इस्लाम कैसे नाफज करेगा। नवाज शरीफ तो हर सुबह सबसे पहले सुनते रसूल के कातल कत्ल करते हैं यानी के दाढ़ी मुड़वाते हैं बनाते हैं, और इसलिए अल्लाह ताला इसे तौफीक उस वक्त तक नहीं देगा जब तक नवाज शरीफ दाढ़ी नहीं रख लेते। मेरे दाढ़ी मुड़वाने से इसके लिए अल्लाह ताला ने इसे तौफीक ही उस वक्त तक नहीं देनी जब तक ये दाढ़ी रख नहीं लेता। सारे नवाज शरीफ की सारे सामने नवाज शरीफ की तस्वीर पड़ी थी और मैंने बेसाख्ता नवाज शरीफ के चेहरे पर पेंसिल घुमाना शुरू कर दी। चंद मिनट के बाद मैंने सामने देखा नवाज शरीफ की दाढ़ी वाली तस्वीर मौजूद थी और मैंने उसी तस्वीर की फिल्म बनाकर हमारा गुजारशात पाकिस्तान के मुमताज रोजनामों में मुमताज और रोजनामों में मुल्की और गैर मुल्की अखबारात में शाया हुई जिस तस्वीर की गिरिया जारी कर चुका हूँ और सालों के जरिए मियां नवाज शरीफ को
इस दाढ़ी वाली आज जड़ी गल आखे रखना ऐ जड़ी दाढ़ी वाली है माशाल्लाह माशाल्लाह आ ऐ जड़ी दाढ़ी वाली आ आ सूरत भी आ दिखाई और हदीस आ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जरिए साबित भी किया कि मसूफ आ दाढ़ी रख लें वरना इनका इक्तदार बाकी ना रहेगा। नवाज शरीफ ने अगर मेरी गुजारिशात की तरफ कोई ध्यान ना दिया और उसका मजाक समझा और मैं जानता था कि वक्त के तेजी आग के साथ गुजर रहा है, चांचे राकब ने एक मरतबा फिर तमाम अखबारात के जरिए नवाज शरीफ की गुजारिशात जनाब आपकी दाढ़ी रख लें और आप आलमी लीडर बन जाएंगे। साथ ही मैंने नवाज शरीफ की दाढ़ी वाली ख्याली तस्वीर भी तमाम रोजनामों को अरसाल की थी। आ चीफ एडिटर रोजनामा आज जंग आ कमाल आ की मेहरबानी फरमाई आ फरमाते हुए मेरी गुजारिशात आ जमा नवाज शरीफ की तस्वीर वाली आ 4 जून 1998 आ रोजनामा जंग में आ शाया कर दी। दरवेश की गुजारिशात का हुक्म मियां नवाज शरीफ पर कोई असर ना हुआ, चनांचे ये फैसला हो गया कि नवाज शरीफ की रुसवाई अब शुरू हो चुकी है और राकब को जब भी वैधानी कुवत के जरिए इलम हुआ कि राकब ने एक मरतबा फिर कौमी प्रेस का रुख किया और नवाज शरीफ की आप बरतरफी अकड़ा इस्तेसाब और जिंदगी के खतरात की पेशगोई भी कर दी। राकब के पास पाकिस्तान के तमाम अखबारों के आतराशे मौजूद हैं जो अभी भी मैं आपको आ साथ अरसाल कर रहा हूँ मौजूद हैं और फिर पूरी दुनिया ने देखा आनन फानन नवाज शरीफ ने आ तख्त छीन गया और गद्दारी का मुकदमा कायम हो गया और उससे बड़ा तर्के सुन्नत की क्या सजा होगी। राकब ने कहा था दाढ़ी के बगैर आ दाढ़ी के बगैर आ इक्तदार में आना आ नामुमकिन है। आ अल्लाह ताला ने फजल फरमाया आ वजीर आजम मीर जफरुल्ला आ जमाली का आ चेहरा सुनते रसूल से मुनव्वर था, कौमी असम्बली और सूबाई असम्बली और सुनते सुन्नत में सैकड़ों चेहरे सुनते रसूल से मुनव्वर थे और आज नवाज शरीफ वतन से दूर बैठा और अमेरिका सऊदी अरब आ की मिनतें समाजते में मसरूफ है किसी आ किसी तरह से इक्तदार पर आज जा पहुंचूं। इक्तदार हमारा नवाज शरीफ आ एक बार फिर अवाम को धोखा आ देने के लिए आ और मजहब का लुबादा ओढ़ने के लिए आ असलियत को छुपाने के लिए दाढ़ी रखने वाली है के क्योंकि इसे खमीनी बनने की आ कोशिश आ जारी है। आ याद रहे कोई शख्स भी आ कोई शख्स खमीनी नहीं बन सकता आ उस वक्त तक जब तक अल्लाह का हुक्म पैदा न हो। खमीनी अल्लाह के अंबर से पैदा होता है, अल्लाह के अंबर से, अल्लाह के अंबर से पैदा होता है। जड़ी गला छोड़ी माशाल्लाह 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 और पाकिस्तानी आ खमीनी जी बाज गश्त आ सुनाई देंदी पई और आज जड़ा आज इधर मेरी गल सुनी कि नहीं इंडिया और माशाल्लाह और आज सिंध इस अंदर जलजले दी भी बाज गश्त आ सुनाई देंदी पई और सुनामी आने दी बहुत बड़ी इंडिया अंदर माशाल्लाह पाकिस्तान अंदर आ सुनामी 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 आ सकता है और आवाज़ा वाजिया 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 सुनाई देंदियाँ पईन माशाल्लाह।